हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कफ का मतलब क्या होता है जानेंगे। कफ का मतलब होता है खांसी, खांसना, खोखी, खखारना। अब चलिए इसके एग्जाम्पल से इसको और अच्छी तरह समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है कवर योर माउथ, अपना मुंह ढक ले। व्हेन यू कफ, खांसते समय। तो पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ खांसते समय अपना मुंह ढक ले। नेक्स्ट एग्जाम्पल है द मेडिसिन, दवा में लूसेन, कम कर सकती है। योर कफ, आपकी खांसी को। तो पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ दवा आपकी खांसी को कम कर सकती है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।